सूखी खांसी बनाम कफ वाली खांसी। सूखी खांसी में बलगम नहीं होता, जबकि कफ वाली खांसी में गाढ़ा बलगम और सीने में जमावट होती है। पहली है शुष्क कास यानी सूखी खांसी। यह वात दोष के कारण होती है। इसमें गला सूखना और सीने में जलन महसूस होती है। इससे राहत पाने के लिए घी और शहद का सेवन करें।